आज घर के पास वाले जंगल में मुझे ये कैलकुलेटर मिल गया भाई साहब, लेकिन ये तो बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। अब मैं इसको लेकर करूँ क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ क्या। अरे हाँ, चलिए इसको ठीक करते हैं। देखा, फिर से लाइक करना भूल गए। लाइक कर दो, देखो कितना मजा आता है। सबसे पहले तो हमें इसका पार्ट पुर्जा को खोलना होगा। अरे इसमें तो बैटरी ही नहीं है, इसीलिए ये नहीं चल रहा था। तो इस पर मैं इस वाले बैटरी को सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो इस वाले बैटरी को भी यहाँ पर मैं अच्छी तरीके से चिपका देता हूँ। तो इस वाले कैलकुलेटर के ऊपर वाले बॉडी को भी इस पर अच्छी तरीके से लगा देता हूँ। अब ये हमारा कैलकुलेटर अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। वीडियो को लाइक कर दिया, थैंक यू।